गाइस अटल टनल होते हुए निकल चुके हैं धर्मशाला के लिए। देखते हैं यार कितने बजे पहुंच जाते हैं। ऐसे टाइम तो दिखा रहा रात के 8 बजे। ये चलो और बनाते हैं। देखो अटल टनल ये एरिया आप देख पा रहे होंगे और सामने से दिखाता हूँ मैं आपको। एक मिनट। तो अटल टनल में एंट्री कर रहे हैं अब हम। अटल टनल में एंट्री हो गई। तो वैसे मंडी से आप इस तरफ जाओगे धर्मशाला के लिए। ये इतना औसम रास्ता है यार, ऑफ रोड टाइप है पूरा। देखो छोटे छोटे रोड, बहुत ही छोटे। एक दो गाड़ी बड़ी मुश्किल है यहाँ की। मैक्सिमम आप स्पीड मेंटेन कर पाओगे 20 से 25 की। तो ये थोड़ा सा पैच नहीं है कम से कम यार। मैं इस पर 20-25 किलोमीटर चल लिया हूँ। जब भी इतना ही है स्पीड, 20-25 की नॉर्मल स्पीड है बस, इससे ज़्यादा नहीं कर पाओगे। और हाँ, पेट्रोल पंप भी यार बीच में अगर दिक्कत आ गई तो पेट्रोल पंप भी कम से कम यहाँ से 30 या 35 किलोमीटर के डिस्टेंस पे। तो गुड मॉर्निंग गाइस। कल रात को यार आ गए थे धर्मशाला, काफ़ी लेट हो गया था तो आगे यार सीधा सो गए। थक भी गए थे, तबीयत भी तो ठीक नहीं थी तो रेस्ट कराते ही। अब देखो यार ब्रेकफास्ट कर लिया और ये हमारे होटल से यहाँ का व्यू देखो क्या मस्त लग रहा है। देखो और यार टुडे इज़ द लास्ट डे ऑफ द ट्रिप। कल से वही अपनी सीपीटी लाइफ में वापस। सुकून वाली लाइफ है यार यहाँ पे, एकदम मस्त कॉफ़ी पीते हुए बैठ के और मज़ा आ रहे हैं। ना ज़्यादा ठंड है यहाँ पे धर्मशाला में, आप देख लो। सॉरी, मैक्लोडगंज में टेम्परेचर भी अराउंड 12 to 15 है। तो गाइस वी एंटर द मोनेस्ट्री ऑफ मैक्लोडगंज। यहाँ पे देखो तिब्बतन कल्चर मैक्सिमम है। वैसे देखो ये मार्केट भी काफ़ी अच्छी है यार मैक्लोडगंज में। आप एंटर करते हो ये मंदिर के अंदर है। यहाँ पे भी आपको कई शॉप्स देखने को मिल जाएंगी। वैसे देख रहे हो आप, हम मंदिर में एंटर कर चुके हैं। सेलिब्रेटिंग द 75th ईयर ऑफ हिज होलीनेस द ग्रेट 14 दलाई लामा adoption of the spiritual and the temporal leadership of Tibet। ये अभी हम मंदिर के उसमें अंदर देखो यार। तो मंदिर के टॉप से व्यू आता हुआ नीचे वैली का। आप रोप पे, अगर आप ऊपर नहीं आना चाहते मैक्लोडगंज तक कार लेके, अपना व्हीकल लेके, तो आप ये रोप वे के थ्रू भी आ सकते हो ऊपर तक। देखो ये आपको रेड रेड दिख रहा होगा इसके।
गाइस भागे बासुनाग वाटरफॉल जा रहे हैं। ये 1 किलोमीटर का ट्रैक है जो आपको करना पड़ेगा। और देखो वो ऊपर दिख रहा होगा वाटरफॉल। ये पूरा ट्रैक 1 किलोमीटर का है। बासुनाग वाटरफॉल के रास्ते में ये देखिए नीचे वैली। फाइनली वी रीच वाटरफॉल। देखो यार, देख रहे हो भाई पब्लिक क्या कर रही है यहाँ पे। इन्हीं की वजह से बदनाम होते हैं यार। देखो ये कोई करने की चीज़ है भाई यहाँ पे। नेचर एंजॉय करने आ रहे हैं, आप खराब करने आ रहे हैं नेचर को। देखो यार क्या मस्त लग रहा है भाई। वाटरफॉल तो बहुत अच्छा था, लेकिन उसके साइड इफेक्ट भी देख लीजिएगा। आप पानी में फिसले बिना मानेंगे नहीं। ओके बाय। तो गाइस हम खड़े हैं भवन संगनाग शिव मंदिर में। देखो आप पूरा मंदिर है। अगर आप यहाँ पे आते हो तो ये मंदिर पे पड़ता है, शिव मंदिर है। काफ़ी पुराना मंदिर है ये। इसकी मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ पहले। गैस के सामने देख रहे हैं कुंड है यहाँ पे शिव मंदिर का। यहाँ पे आगे आप स्नान भी कर सकते हो। फर्स्ट गोरखा राइफल इन्होंने ही बनाया था। कुंड में आ चुके हैं। ये बाग अब यहाँ से करते हैं आप अपनी रिटर्न जर्नी स्टार्ट। जो दिखा रहा है आपको 11 आवर्स और रात के जो अराइवल टाइम है 12:51 दिखा रहा है। और देखते हैं यार कितने टाइम पहुँचते हैं। रास्ते में कुछ मिला तो रुकते हैं या नहीं, आपको आगे चलते हैं। तो गाइस टाइम हो चुका है 11:15 बजे और पहुँच चुके हैं करनाल नीलकंठ पे। हम यहाँ से कुछ खा के यार आगे की तरफ निकलते हैं और जल्दी से जल्दी घर पहुँचने की ट्राई करते हैं यार। काफ़ी थक भी गए हैं और घर पे जाके रेस्ट करते हैं फिर।